Hello friends, how are you? Welcome back on my channel English Assistant सादिया। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे लेटर एल और एम के साउंड्स के बारे में। तो जो लेटर एल का साउंड है वो है ल, लॉयन, लिप्स, लेमन, लैम्प। और जो लेटर एम का साउंड है वो है मदर, मिल्क, माउथ, मून। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप सभी मेरे साथ बने रहिए और मैं आप लोगों को A to Z से लेकर अल्फ़ाबेट्स के सभी लेटर्स के साउंड्स के बारे में बताऊंगी। और इसी के साथ साथ हम अपने जो हमने इंग्लिश के डेली यूज़ सेंटेंसेस की जो वीडियो स्टार्ट की थी उसको भी कंटिन्यू करेंगे। थैंक यू।